आपको स्मेल्टिंग के बारे में बताया था कि स्मेल्टिंग क्या होता है। कार्बन या कार्बन के कुछ प्रोडक्ट जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड का यूज करके, कोक या चारकोल का यूज करके जो रिडक्शन किया जाता है इसे स्मेल्टिंग कहते हैं। आज हम पायरोमेटलर्जी की कुछ एप्लीकेशंस के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे कि कॉपर ऑक्साइड से कॉपर को कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे, जिंक ऑक्साइड से जिंक को हम कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे, या फिर आयरन ऑक्साइड जो काफी इंपॉर्टेंट है, आयरन ऑक्साइड से आयरन को कैसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो सबसे पहले है हमारे पास एक्सट्रैक्शन ऑफ आयरन फ्रॉम आयरन ऑक्साइड। अब ये आयरन ऑक्साइड हमें पता है काफी फॉर्म्स में आपके पास होता है। आयरन ऑक्साइड क्या हो सकता है, वो आपके पास हेमेटाइट Fe2O3 हो सकता है, Fe2O3 प्लस 3 molecules ऑफ H2O भी हो सकता है। आफ्टर दैट वो आपके पास पायराइट भी हो सकता है, FeS2 एंड क्या हो सकता है Fe3O4, है ना, मैग्नेटाइट भी हो सकता है। तो इतनी सारी फॉर्म्स में आपके पास क्या पाया जाता है, आयरन जो है वो आपको मिलता है। अब बेसिक प्रोसेस तो हम जानते हैं बेटा कि क्या होता है, अगर आपको किसी भी चीज से अगर आपको क्या चाहिए, वहां से उसके ऑक्साइड से या सॉरी एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल करना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ता है, कंसंट्रेशन, है ना, दैट मींस कि मैन्युफैक्चरिंग जो है वो करना पड़ता है। तो आप इसका क्या कर दोगे, मैन्युफैक्चरिंग कर दोगे। सबसे पहला काम तो क्या करोगे, मैन्युफैक्चरिंग करोगे, मतलब इस जितना भी और होगा इसको आप क्या करोगे, कंसंट्रेट करोगे। किन किन को, फेरस ऑक्साइड को, जो भी आपके पास जितनी भी चीजें दे रखी थी वो। अब क्या है कि इनके अंदर कुछ और भी इम्प्योरिटीज पाई जाती हैं, जैसे मोस्टली ये क्या होते हैं, सल्फाइड या फिर कार्बोनेट की फॉर्म में आपको मिलते हैं। क्या होते हैं, कई बार इनके अंदर जो फेरस है, जो आयरन है, वहां पे आपको क्या मिलते हैं, इसी हेमेटाइट और क्या होते हैं जो मैग्नेटाइट है, ओर्स जो है, इन ओर्स के अंदर क्या है, कुछ आयरन सल्फाइड और किसकी फॉर्म में होता है, कार्बन की फॉर्म में। मतलब आप वहां पर इनकी क्या करवाओगे, कैल्सिनेशन करवाओगे। तो कैल्सिनेशन भी आप जानते हो, कैल्सिनेशन से क्या होगा, सल्फाइड और कार्बोनेट को किस में बदल दिया जाएगा, ऑक्साइड के अंदर हम क्या कर देंगे, कन्वर्ट कर देंगे। जब कैल्सिनेशन हो जाए तो हमें क्या मिल जाएगा, ऑक्साइड। अब हम उस ऑक्साइड का क्या करेंगे, एक्सट्रैक्शन, मतलब वहां से मेटल को क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे। और वो कौन सी प्रोसेस का यूज करके करने वाले हम, स्मेल्टिंग का। मतलब बाकी चीजों तो मैंने आपको पहले ही बता रखी थी, नहीं बताइए वैसे तो। अब स्मेल्टिंग इज डन बाय किसका यूज करके, कार्बन और कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन और कार्बन मोनोऑक्साइड का यूज करके स्मेल्टिंग प्रोसेस को कंप्लीट किया जाता है, एक्सट्रैक्शन को कंप्लीट किया जाता है। क्या होगा, वो एक थ्योरी है, कहां पे किया जाता है, अब उसके बारे में हम बात करते हैं। स्मेल्टिंग को किया जाता है बेटा, आयरन को जो है एक्सट्रैक्ट किया जाता है किसके अंदर, ब्लास्ट फर्नेस के अंदर। किसमें करते हैं, ब्लास्ट फर्नेस में। अब बात यह है कि ब्लास्ट फर्नेस क्या होती है, बहुत बड़ी भट्टी है, ईंटों की बनी हुई भट्टी होती है, जिसमें क्या होता है, कार्बन को एज ए रिड्यूसिंग एजेंट और कार्बन को एज ए फ्यूल दोनों तरह से यूज किया जाता है। और बाहर से क्या किए जाते हैं, हॉट एयर के, गर्म एयर के 1000 केल्विन के करीब एयर को रखा जाता है और उतनी हॉट एयर को अंदर की तरफ ब्लास्ट किया जाता है। समझ में आई बात है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, ब्लास्ट फर्नेस कहते हैं। काफी बड़ी होती है क्योंकि इंडस्ट्रियल पर्पस के काम आती है, हमें भी पता है। इंडस्ट्री में आयरन को ज्यादा मात्रा में आपको ऑब्टेन करना पड़ता है, ऐसा थोड़ी एक छोटी सी भट्टी ले लेंगे, रिवर्बरेटिव फर्नेस जैसी कोई छोटी चीज ले लेंगे और उससे क्या कर दोगे, आप आयरन को निकाल लोगे, टाइम लगेगा बहुत ज्यादा। तो जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं उनमें क्या किया जाता है, ब्लास्ट फर्नेस को यूज किया जाता है। यहाँ पर कार्बन क्या होता है, एज ए रिड्यूसिंग एजेंट एज वेल एज दोनों फ्यूल की तरह क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। ब्लास्ट फर्नेस में 1000 केल्विन के करीब हॉट एयर के ब्लास्ट को उसके अंदर छोड़ा जाता है, भट्टी के अंदर हॉट एयर के ब्लास्ट को छोड़ा जाता है, ठीक है ना, और वो भी किसमें से, ट्यूबर्स में से। ट्यूबर्स क्या होते हैं, वो पाइपें से छोड़ी होती है जिनके अंदर से एयर को अंदर पुट अप किया जाता है। इस फर्नेस में अगर बॉटम की बात करो तो आपको टेम्परेचर कितना मिलता है, 2173 केल्विन के करीब। काफी ज्यादा टेम्परेचर आपको भट्टी में कहा मिलता है, बॉटम में मिल जाएगा। और अगर आप ऊपर जैसे जैसे जाओगे टेम्परेचर कम होता जाएगा, तो हाइयर पे मतलब टॉप पे आपको जो है वो कितना 523 केल्विन के करीब क्या मिलता है, टेम्परेचर मिल जाएगा। क्लियर, ब्रिक्स की बनी हुई होती है, काफी बड़ी भट्टी होती है। ऊपर से हम क्या करते हैं, इसमें ओर्स को रखेंगे या उन चार्जेस को रखेंगे, वो मैं आपको कंप्लीट बताता रहूंगा। मैंने बस एक बार बताया है कि स्मेल्टिंग को कहाँ किया जाता है।
आयरन की जो क्या है एक्सट्रैक्शन है वो ब्लास्ट फर्नेस में की जाती है, जिसमें कार्बन को एज ए फ्यूल और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों तरह यूज करते हैं। हॉट एयर के ब्लास्ट में किए जाते हैं। इसमें टेम्परेचर काफी ज्यादा क्या होता है मेंटेन होता है, नीचे ज्यादा होता है और ऊपर की तरफ जैसे जैसे हम बढ़ेंगे वहां पे क्या हो जाता है वो कम हो जाता है। आई होप इतना क्लियर होगा कि ये जितनी भी चीजें हैं ये सारी की सारी आपके पास क्या है। तो देखिए अब क्या है, पूरा फंडा देखिए। इन रियल जो ब्लास्ट फर्नेस है ना वो कुछ ऐसा है। मीटर मतलब बेटा 200-300 फीट के क्या होती है, करीब होती है, काफी बड़ी होती है। जो हम बट्टे नहीं देखते ये ईंटों वाले, इतने बड़े बड़े क्या होते हैं ब्लास्ट फर्नेस होते हैं, जो कंटेनर बड़े बने होते हैं। ब्रिक्स के ईंटों के अंदर की तरफ कहीं बाहर की तरफ और ज्यादा एल्यूमिनेटेड कंटेनर लगाए जाते हैं, ठीक है ना। तो वो जिस प्रकार से होती है, जहां पर इस पोर पार्ट को, जो नीचे वाला पार्ट है, इसे कहा जाता है अर्थ। अब ऊपर की तरफ से क्या होगा, एक टनल लगा होगा जिसके अंदर से क्या किया जाता है, चार्ज को अंदर की तरफ भेजा जाता है। अब चार्ज का मतलब क्या होगा, जो चीजें इसमें भट्टी के अंदर क्या आने वाली है, यूज आने वाली है, उन चीजों को क्या किया जाता है, नीचे की तरफ सेंड किया जाता है। तो हमारे पास यहाँ पे चार्ज में क्या होगा, एक तो ओर के पार्टिकल होंगे और क्या होगा, एक रखा जाता है बेटा कैल्शियम कार्बोनेट को। क्यों, क्योंकि स्लैग बनाने के लिए हम क्या करते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट को, फ्लक्स है ये, बेसिक फ्लक्स और एसिडिक फ्लक्स मैंने आपको बताए थे। बेसिक फ्लक्स ऐड किया जाता है आयरन के साथ आने वाली कुछ एसिडिक इंप्योरिटीज को वहां से रिमूव करने के लिए, उनको कंबस्टिबल बनाने के लिए, है ना। आफ्टर दैट इसमें क्या होता है, स्मॉल अमाउंट ऑफ किसका, कार्बन का भी यूज किया जाता है। इनका जो रेशियो होता है ना, ये 8 रेशियो में, कार्बन 4 रेशियो के अंदर और कार्बोनेट 1 रेशियो के अंदर क्या करते हैं, यूज करते हैं। मतलब ऑलमोस्ट क्या होता है, इसी रेशियो में इनको रखा जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, चार्ज कहते हैं। मतलब ऊपर से जो भी हमारे पास ओर है उसको कैल्शियम ऑक्साइड, कार्बोनेट और कार्बन के साथ मिला करके हम इसमें डाल देंगे। अब कार्बन से क्या होगा, कार्बन नीचे की तरफ आएगा। यहाँ पर क्या होते हैं, ट्यूअर्स होते हैं, जो मैंने बताया था ना। हॉट एयर के ब्लास्ट को यहाँ से क्या किया जाता है, इन किया जाता है, यहाँ से गर्म हवाओं को अंदर की तरफ छोड़ा जाता है। मतलब ये क्या है, आपके पास ट्यूअर्स है, जिनमें से क्या करते हैं, हॉट एयर ब्लास्ट को अंदर की तरफ क्या करते हैं, सेंड करते हैं। मतलब यहां से हॉट एयर ब्लास्ट अंदर दिए जाते हैं, क्लियर है। यहाँ क्या होता है, कंबशन होता है। मतलब ये पूरा जो पोर्शन है, यहाँ तो चलो हम मेटल को एक्सट्रैक्ट करेंगे, कुछ इस प्रकार की क्या होती है आपके पास, ये ब्लास्ट फर्नेस होती है। अब जब ऊपर से कार्बन नीचे की तरफ मूव करता है, तो यहाँ कार्बन को क्या किया जाता है, कंबस्टिबल बनाया जाता है। तो मतलब जब कार्बन यहाँ जलेगा तो इस जगह पे टेम्परेचर आपको कितना मिलेगा, 2173 केल्विन, और यहाँ तक जाते जाते वो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। वो कितना होगा, 523 केल्विन के इक्वल मिलेगा। बीच में जो टेम्परेचर है, जैसे कि यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको क्या मिलेगा, 400 केल्विन के इक्वल मिलेगा, फिर 1123 केल्विन के इक्वल मिलेगा, फिर आपको 673 और 623 केल्विन के इक्वल, क्योंकि ये मैंने वही टेम्परेचर लिखे हैं जिन टेम्परेचर पे हमारी क्या होनी थी, रिएक्शन होनी थी। क्लियर है बातें। तो मैं लिख देता हूं कि सबसे पहले जो चीज है वो हमारे पास क्या है, चार्ज है। चार्ज का मतलब क्या होगा, Fe2O3। इसमें क्या होंगे, कुछ और भी इंप्योरिटीज होंगे। हम जानते हैं जैसे कि इसमें फेरस सल्फाइड भी आपको मिल सकता है कि नहीं। अच्छा, इसके साथ में क्या होगा, कोक। कोक मतलब कार्बन प्रेजेंट होगा, और साथ में क्या होगा, कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 भी क्या होगा, इसमें प्रेजेंट मिलेगा आपको। क्लियर है बेटा बातें। कार्बन को क्या होता है, फ्यूल की तरह यूज करते हैं। तो यहाँ पर कार्बन का कंबशन मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि मैं थोड़ा आगे रिएक्शन को इस तरफ साफ करके पूरी रिएक्शंस लिखने वाला हूँ कि पूरा रिएक्शन कैसे होता है। अब जितने भी एयर्स बनते हैं उनको यहाँ से क्या कर दिया जाता है, बाहर। मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड को और कार्बन डाइऑक्साइड के लिए यहाँ पे क्या होता है, आउटपुट होता है, यहाँ से बाहर निकाल दिया जाता है। क्लियर है। सिर्फ एक बार आप क्या करो, फर्नेस को समझो कि बस ये इतनी बड़ी सी क्या होती है, 90 मीटर की हाइट की एक फर्नेस होती है, ऊपर से चार्ज रखा जाता है। यहाँ से चार्ज धीरे धीरे नीचे की तरफ जब गिरेगा तो डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर से वो गुजरेगा। किस टेम्परेचर पे क्या होगा, नीचे से टेम्परेचर उठेगा, ऊपर से चार्ज आएगा, तो क्या क्या चीजें होने वाली है, वो सारी चीजें हमें यहाँ पे देखनी है। आई होप
इतना तो आपको समझ में आया होगा कि ये सारा का सारा फंडा जो है वो क्या दे रखा है। हर एक टेम्परेचर का बेटा अलग से काम होता है, हर एक चीज का अपना एक सिस्टम होता है, ठीक है ना। मतलब कौन सी रिएक्शन कहाँ होनी है ये हर एक का अलग फंडा है। यहाँ से क्या कर दिया जाता है, जितना भी आयरन बनता है जिसको हम पिग आयरन कहेंगे उसको निकाल लिया जाएगा, वो मैं आपको बताऊंगा अभी आउटलेट है किसके लिए, आयरन के लिए। आई होप इतना क्लियर है। तो मैं आपको आगे रिएक्शंस के बारे में बता रहा हूँ, चलिए देखते हैं क्या है आगे। तो देखिए जरा आगे क्या मिलेगा आपको। सबसे पहले क्या होगा, इसमें ना डिफरेंट टाइप ऑफ जोन्स है। जोन का मतलब कि हर एक रिएक्शन का एक जोन बना दिया गया। जैसे कि अगर मैं यहाँ की बात करूं बेटा तो इसे कहा जाता है जोन ऑफ कंबशन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कार्बन को क्या किया जाता है, कंबशन किया जाता है कार्बन का, ताकि यहाँ से हीट क्या हो, प्रोड्यूस हो। क्लियर है बात है। मैं जोन्स के बारे में आपको बाद में बताऊंगा, एक बार मैं टोटल रिएक्शंस लिख रहा हूँ कि कैसे कैसे होता है। मैं थ्योरी समझा रहा हूँ बस आपको, ठीक है ना। हम जोन आप खुद भी कर सकोगे बाद में। अब सबसे पहले क्या होता है, जोन ऑफ कंबशन की अगर मैं बात करूं तो क्या होगा, कार्बन जो है ये क्या होगा, हॉट एयर जो ऑक्सीजन हम पास कर रहे थे इससे क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करेगा और साथ में हीट प्रोड्यूस करेगा। मतलब डेल्टा एच इसका क्या होगा, नेगेटिव होगा। क्लियर। -383 किलो जूल के इक्वल क्या मिलेगी आपको, यहाँ से एनर्जी मिलेगी पर मोल से। मतलब कार्बन जो कहां से आया था, ऊपर से जो मैंने चार्ज पास किया वो कार्बन कहां आया, नीचे की तरफ। ये कार्बन जब जलना शुरू करेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करेगा और प्रोसेस को क्या बना देगा, एक्सोथर्मिक बना देगा। आई होप इतना क्लियर होगा। जब प्रोसेस एक्सोथर्मिक होती है तो ये भी हमें पता होना चाहिए कि कार्बन का कंबशन करना, कार्बन क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कर लेता है और क्या बना लेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। और ये किस प्रकार की प्रोसेस होती है, एंडोथर्मिक प्रोसेस होती है। ध्यान दो क्या मैंने कहा। यहाँ पे बेटा जो कार्बन पड़ा हुआ था उसने जलना शुरू किया, मतलब उसने टेम्परेचर को क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया। जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो हमें पता है कि ये तो किस प्रकार की प्रोसेस है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। लेकिन जब कार्बन का टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड का भी तो हाई टेम्परेचर मिलेगा। अब वहीं पे क्या पड़ा था, कार्बन भी है और वहीं पे क्या पड़ी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है। ये क्या है, हायर टेम्परेचर पे है। इसका मतलब कार्बन और कार्बन डाइऑक्साइड ये किस प्रकार की रिएक्शन होती है, एंडोथर्मिक रिएक्शन है। तो पहले क्यों नहीं हो पाई, क्योंकि पहले टेम्परेचर नहीं था। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या हुआ, कार्बन ने खुद का कंबशन करके क्या किया, कार्बन डाइऑक्साइड बनाया और पूरा सिस्टम एक्सोथर्मिक कर दिया। जब टेम्परेचर मिलेगा तो कार्बन किसके साथ, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन कर लेगा और क्या बनाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड बनाएगा। और दोनों गैस किसकी तरफ उठेंगे, ये मत समझना कि वो बाहर निकल गई। मैंने लिखा है कि ये दोनों गैस कहां की तरफ जाएंगी, ऊपर की तरफ। मतलब ऊपर ही आपको कार्बन मोनोऑक्साइड और ऊपर ही आपको क्या मिलने वाला है, कार्बन डाइऑक्साइड मिलने वाला है। आई होप इतना क्लियर होगा, ठीक है ना। तो बेटा इसे तो कहा जाता है जोन ऑफ कंबशन और इसे कहा जाता है जोन ऑफ हीट एब्जॉर्प्शन। क्योंकि जहां से हीट क्या हुई, निकली थी, वहीं पर वापस हीट को +163 किलो जूल के इक्वल हीट को क्या कर दिया जाता है, पर मोल के हिसाब से एब्जॉर्ब कर दिया जाता है, ताकि वहां पर किसका फॉर्मेशन हो सके, कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन हो जाता है। क्लियर है। अब क्या होगा, जब काफी टाइम तक कार्बन को जलाया जाएगा तो पूरी फर्नेस का टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा। और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाएंगे, एज वी गो एट टॉप टेम्परेचर क्या होगा, डिक्रीज होगा। टेम्परेचर क्या होगा, डिक्रीज होगा। हम भी जानते हैं क्यों, क्योंकि नीचे हाई टेम्परेचर है, कंबशन जोन तो ये है। इसे इतने को क्या कहा जाता है, जोन ऑफ कंबशन कहा जाता है। मतलब यहाँ पर कार्बन का फॉर्मेशन हुआ था, कार्बन का कंबशन हुआ था। जब ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो धीरे धीरे टेम्परेचर क्या होता रहेगा, डिक्रीज होता रहेगा। और ऊपर जाते जाते टेम्परेचर कितना होगा बेटा, 523 केल्विन। और ये जो गैसेस निकलती हैं ये ऑलमोस्ट 500 केल्विन पे बाहर निकल जाती हैं, थोड़ा सा ऊपर रखा जाता है इसको। क्लियर है। तो इतना तो काम हमारा किसने कर दिया, कंबशन वाले ने। और जोन ऑफ हमने क्या पढ़ लिया, हीट एब्जॉर्प्शन पढ़ लिया। अब ऊपर से किसको, चार्ज को नीचे की तरफ पास किया जाएगा। चार्ज जब नीचे आएगा तो क्या क्या है उसमें, Fe2O3 है, उसमें सिलिका ऑक्साइड भी है, उसमें कार्बन भी है, उसमें कैल्शियम कार्बोनेट भी है। यही तो सारी चीजें हैं।
क्योंकि हेमेटाइट और इन सब चीजों के साथ सिलिका ऑक्साइड तो क्या होता है, मिट्टी के रूप में वहां पे आपको कुछ वो पोर्शन मिलता ही मिलता है। तो इतनी सारी चीजें आपके पास वहां पे पड़ी हैं, उसी के अंदर पड़ी हैं, और आपने उस चार्ज को क्या किया, नीचे की तरफ फ्लो किया। तो सबसे पहले टेम्परेचर क्या मिलेगा आपको, 523 केल्विन के करीब क्या मिलेगा टेम्परेचर। और इस टेम्परेचर पे क्या होगा, मॉइस्चर को रिमूव कर दिया जाएगा। इस टेम्परेचर पर आते आते जो भी आपके पास क्या था, Fe2O3 था, उसकी मॉइस्चर को क्या कर दिया जाएगा, रिमूव, और ज्यादा उसे क्या बना देंगे, वो पोरस बना देंगे। मतलब जैसे ही पास होगा पोरस बन गया और उसमें से पूरी की पूरी मॉइस्चर को हटा दिया गया। अब जब पोरस बन जाएगा तो इतना पोर्शन समझो बेटा, ये टेम्परेचर है 673 से लेकर के 773 के, मतलब 600 मैं 700 लिख दूं, आप भी अगर 600 से 700 लिख देते हो तो कोई बड़ी बात नहीं है। वैसे क्या होता है, ये 573 और 523 के बाद में और लगभग 700 केल्विन के नीचे, 500 से लेकर के 700 के बीच में क्या होता है, रिडक्शन होना क्या हो जाएगा, शुरू होगा। 573 से लेकर के 673 केल्विन के बीच में रिडक्शन होना क्या होगा, शुरू होगा। लेकिन याद रखना, ऊपर से जब नीचे की तरफ आओगे तो हर बार टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा, हर बार टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्लियर बेटा बात है। अब आपके पास वहां पे क्या था, Fe2O3 था, इसे कहा जाता है बेटा जोन ऑफ रिडक्शन। यहाँ क्या होता है, रिडक्शन होता है। जब कब टेम्परेचर 523 से 673, 773 और 873 तक चलते चलते क्या होगा, रिडक्शन होगा। हर 100 डिग्री पर आप दिखा देना इसको, ठीक है ना। वो इतना मतलब याद रखने के लिए है, एग्जैक्ट टेम्परेचर्स नहीं होते, ये 100 डिग्री हो जरूर थोड़ी, हर बार 100 डिग्री ही क्या होगा, इंक्रीज होगा। क्लियर है। तो देखो जरा, Fe2 क्या था आपके पास, O3 था। ऑक्सीडेशन स्टेट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कितनी है, प्लस की 3 है। अब लोअर टेम्परेचर, एक थोड़ी सी चीज और देख लो। अगर आप क्या करते हो, इंगम डायग्राम को देखते हो तो आप देखना कि 1073 केल्विन की अगर आप बात करो, इससे कम टेम्परेचर पे कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होता है, बेटर रिड्यूसिंग एजेंट होता है फॉर किसके लिए, आयरन के लिए। भाई 1073 केल्विन से ऊपर की अगर मैं बात करूं तब क्या होता है, कार्बन इज ए बेटर रिड्यूसिंग एजेंट देन किससे, कार्बन मोनोऑक्साइड। लेकिन मेरे पास तो टेम्परेचर कितना है, 673, 573 और क्या है आपके पास, ये ऑलमोस्ट 873, इतना केल्विन है। तो है तो 1000 से कम ही। 1000 से कम अगर टेम्परेचर होता है तो इस टेम्परेचर पे कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करता है, बेटर रिड्यूसिंग एजेंट यूज करता है। आपने कार्बन मोनोऑक्साइड लिया नहीं था, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड का क्या हुआ था, फॉर्मेशन हुआ था। तो क्या होगा, देखो कार्बन मोनोऑक्साइड जब इसके साथ रिएक्शन करेगा तो किसका फॉर्मेशन करेगा, Fe3O4 का। क्या मिलेगा आपको, Fe3O4 मिलेगा। ऑक्सीडेशन स्टेट देख लो बेटा कितना है, 4 2 8, मतलब प्लस का 8 बाई कितना है, 3। 100% इसका क्या हुआ है, रिडक्शन हुआ है। 100% आपको क्या मिलेगा, इसका रिडक्शन मिलेगा। और साथ में कौन सी गैस निकल जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड। मैं बैलेंस नहीं करवा रहा, बैलेंस आप खुद कर देना। ये कौन सा जोन पढ़ रहे हैं हम, जोन ऑफ किसका पढ़ रहे हैं, रिडक्शन का। जो कहां से कहां तक होता है, जोन ऑफ रिडक्शन, जोन ऑफ रिडक्शन। ये क्या था बेटा आपके पास, जोन ऑफ कंबशन, ठीक है ना। ये जोन ऑफ कंबशन था, वो जोन ऑफ क्या था, रिडक्शन था। चलिए, तो ये जो रिएक्शन है ये ऑलमोस्ट होती है 573 से लेकर के 673 केल्विन के बीच में। ऊपर से चार्ज नीचे की तरफ गिर रहा है, साथ में कार्बन था वो तो जल चुका है, अब लाइन पड़ा है और साथ में क्या था, ओर था। ओर में से Fe2O3 क्या कर सकता है, लोअर टेम्परेचर पे कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्शन करके रिड्यूस हो सकता है। तो उसने खुद का क्या कर दिया, रिडक्शन कर दिया। मतलब Fe2O3 किसमें कन्वर्ट हो गया, Fe3O4 के अंदर कन्वर्ट हो गया। क्लियर है बात है। अब क्या होगा, जो Fe3O4 बचा है ये ऊपर से थोड़ा और नीचे आएगा, तो टेम्परेचर थोड़ा और इंक्रीज होगा। वो फिर से क्या करेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा 673 से लेकर के 773 केल्विन के बीच तक, और क्या कर देगा, वो फॉर्मेशन करेगा FeO का, और साथ में क्या करेगा आपको, कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस का 2 है। मतलब ये फिर से क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। क्लियर है बेटा बात है। अब ना क्या होता है कि जो Fe2O3 है ये पहले क्या था, ऊपर से तो पूरा क्या हो गया, मान लो रिड्यूस हो गया, लेकिन अंदर भी तो क्या बचता है इसके, Fe2O3 और Fe3O4 मतलब बच सकता है। ये कंप्लीटली तो क्या होता है, रिड्यूस नहीं
बोला कि ये इस प्रकार से आपके पास यही क्या था, एक मान लीजिए Fe2O3 था, बाहर के जितने भी मोल्स थे वो क्या हो गए, लोअर टेम्परेचर पे ऑक्सीडाइज हो गए, सॉरी रिड्यूस हो गए। वो जब हटे वहां से तो अंदर क्या बच गया, अंदर वाला पोर्शन तो लोअर टेम्परेचर से नीचे निकल गया। मतलब कुछ ना कुछ क्या होता है, अनरिड्यूस्ड फेरस ऑक्साइड आपके पास बच जाता है, ठीक है ना। फेरिक ऑक्साइड क्या होता है, अनरिड्यूस्ड बच जाता है। तो वही अनरिड्यूस्ड काफी बार बचेगा, वही अनरिड्यूस्ड क्या करेगा, फिर से जो Fe2O3 है ये फिर से क्या करेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा, लेकिन इस बार टेम्परेचर कितना होगा, 873 केल्विन के करीब होगा। और इस टेम्परेचर पे उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा किसमें, FeO में डायरेक्टली, और साथ में क्या मिलेगा आपको, कार्बन डाइऑक्साइड। ये सारी गैसेज वहां से बाहर निकाल दी जाएगी। क्लियर है। तो जोन ऑफ रिडक्शन में अब तक आपने देख लिया कि हम Fe2O3 को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, FeO के अंदर, और डायरेक्टली भी हायर टेम्परेचर पे हम उसको किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, FeO के अंदर। तो इतनी रिएक्शन तो हमारे पास ये थी। लेकिन अब ऊपर से जब नीचे की तरफ आएंगे तो टेम्परेचर कितना हो जाएगा, 1123 केल्विन। और इतने टेम्परेचर पे FeO कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ 1123 केल्विन पे अगर रिएक्शन करे तो क्या बनाएगा, वो बना देगा फेरस, और साथ में क्या मिलेगा आपको, कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर है बेटा बात। लेकिन क्या था, 1073 केल्विन क्या था। तो मतलब जितना भी अब क्या होगा, इस टेम्परेचर पे किसका प्रोडक्शन, कार्बन मोनोऑक्साइड को आप क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो क्या, बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन ज्यादा यूज किसका आएगा, पूरा का पूरा जो Fe2O3 जो पीछे बच चुका है, अनरिड्यूस्ड बच चुका है, चाहे वो आपके पास FeO हो, चाहे वो आपके पास Fe2O3 हो, चाहे वो आपके पास क्या हो, Fe3O4 हो, वो कार्बन के साथ क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे 1123 केल्विन पे, और लगभग पोर्शन में क्या मिलेगा आपको, फेरस प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड, आयरन प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाएगा। दोबारा समझो, यहां से यहां तक, ऊपर से नीचे तक आते आते सबसे पहले उसमें से मॉइस्चर को निकाल लिया गया, उसको पोरस बना दिया गया ताकि रिएक्शन इजीली हो। फिर क्या हुआ, पहले रिडक्शन हुआ +3 से +8/3, फिर +2 पे आया, फिर टेम्परेचर को बढ़ाया गया तो फेरस ऑक्साइड बना दिया गया। अब हायर टेम्परेचर पे कार्बन मोनोऑक्साइड केवल क्या करता है, FeO को रिड्यूस करता है, लेकिन बाकी अगर कुछ भी अनरिएक्टेड, क्योंकि ऊपर से गिर रहा है ना बेटा, जितना भी चार्ज है तो जरूरी थोड़ी इतनी देर में, उतने टाइम में सारी चीजें क्या हो जाए, रिड्यूस हो जाए। कुछ चीजें रिड्यूस होकर के बिना रिड्यूस हुए भी तो नीचे आ सकती है। मतलब जब इस टेम्परेचर पे पहुंचेगा तो 2-3 काम हो जाएंगे। पहला काम तो क्या हो जाएगा, इन सब चीजों को जो बचा हुआ था वो सारा कार्बन के द्वारा क्या कर दिया जाएगा, रिड्यूस कर दिया जाएगा। और दूसरा, यहाँ पर जो भी चीज, जो भी आपको आयरन मिलने वाला है, जो चाहे यहाँ हो चाहे यहाँ हो, उस आयरन को क्या कर दिया जाएगा, मेल्ट कर देगा। क्लियर है बातें। उस आयरन को हम क्या कर देंगे, वहां से मेल्ट कर देंगे, मतलब वो मेल्ट हो जाएगा इतने टेम्परेचर के ऊपर। अब ना एक और चीज देखो, जब टेम्परेचर कितना था, 1123 केल्विन था, तो आपके पास क्या था, उसके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट भी तो था। तो इसी टेम्परेचर पे क्या होगा, जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये डीकंपोज होगा किसमें, कैल्शियम ऑक्साइड में, लाइम प्लस कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर। कितने टेम्परेचर पे होती है ये रिएक्शन, 1123 केल्विन पे। और बेटा हमारे पास क्या है, सिलिका ऑक्साइड भी तो प्रेजेंट है इम्प्योरिटी, वो क्या कर देगा, इस कैल्शियम ऑक्साइड के साथ रिएक्शन कर देगा और कैल्शियम सिलिकेट इसका फॉर्मेशन कर देगा, जो क्या बन जाएगा, स्लैग फॉर्मेशन हो जाएगा। अब जब टेम्परेचर कितना आएगा, 400 से भी ज्यादा टेम्परेचर होगा, 14,000 से भी, सॉरी कितना होगा, 100 से भी कितना होगा, ज्यादा टेम्परेचर होगा, तो स्लैग भी क्या हो जाएगा, मेल्ट, और ऑलमोस्ट आयरन भी क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा। मतलब वो पिघल करके, यहाँ तक पिघल करके नीचे की तरफ आना शुरू करेगा। ध्यान से, जो टेम्परेचर बढ़ रहा था, कंबशन ऊपर की तरफ गया, गैसेज ऊपर की तरफ गई, ऊपर जाकर के टेम्परेचर गैसेज का कम हो गया, गैस ने अपनी एनर्जी को लूज कर दिया तो कम टेम्परेचर मिला, ऊपर से वो रिडक्शन करना शुरू करेगी, फिर हायर टेम्परेचर पे आएंगे, यहाँ क्या होगा, मॉइस्चर जाएगी, फिर क्या होगा, काफी सारे रिडक्शन होंगे, उसके बाद क्या होगा, इसी टेम्परेचर पे स्लैग फॉर्मेशन होगा, हायर टेम्परेचर पे उनको पिघला दिया जाएगा, और पिघल करके वो कहाँ आ जाएंगे, कुछ यहाँ
टेम्परेचर पे जब वो बिल्कुल मोल्टन स्टेट में आएंगे तो क्या होगा, नीचे की तरफ तो बेटा आपको क्या मिलेगा, जो आयरन है, रिड्यूस्ड आयरन है, जिसको हम क्या कहते हैं, पिग आयरन। डेफिनेशन में आपको बताऊंगा कि क्यों कहते हैं। ऊपर की तरफ आपको क्या मिलेगा, स्लैग मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो क्या होता है, हल्का होता है। तो ऊपर जो स्लैग जमा होता है उसको तो हटा लिया जाता है, और नीचे की तरफ जो आपके पास क्या होता है, पिग आयरन होता है, उसको बाहर से एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। क्लियर है? तो ये पूरा फंडा होता है किसका, जो भी चीजें आपको मैंने बताई है। जोन्स की अगर बात करो बेटा, एक तो कंबशन का जोन है, एक स्लैग फॉर्मेशन का जोन है, एक हीट ऑफ एब्जॉर्प्शन का जोन है, एक रिडक्शन का जोन आपको दे रखा होता है, और लास्ट में क्या होता है, फ्यूज होता है, जिसे क्या कहा जाता है, जोन ऑफ फ्यूजन कहा जाता है। मतलब 2100, 2200, 2000 केल्विन के करीब में फ्यूज होती हैं चीजें, मेल्ट होती हैं, मोल्टन स्टेट में आती हैं, जिसे क्या कहते हैं अपन, जोन ऑफ फ्यूजन कहते हैं। क्लियर है बातें? अब बात ये है कि पिग आयरन क्या होता है। डेफिनेशन खुद नोट करना, मैं समझा देता हूँ सारी चीजें क्या है। पिग आयरन बेटा वो आयरन है जिसमें कार्बन कितना, आपको 4% इंप्योरिटी मिलती है ऑलमोस्ट, और साथ में क्या, सल्फर भी मिलता है, मैग्नीज भी मिलता है, सिलिकॉन भी मिलता है, फास्फोरस भी, इनकी भी क्या होती है 0.something% के करीब इंप्योरिटीज आपको मिलती है। एक ऐसा आयरन मोल्टन स्टेट में, एक ऐसा आयरन आपको मिला है जिसमें कुछ और इंप्योरिटीज है, साथ में क्या है 4% के करीब क्या मिलता है आपको, जिसमें आयरन मिलता है, इसे क्या कहा जाता है, पिग आयरन कहा जाता है। इसके बाद क्या आता है आपके पास, कास्ट आयरन। क्या होगा, कास्ट आयरन। कास्ट आयरन वो होता है जिसमें इंप्योरिटीज को रिड्यूस करके कितना ले लिया जाता है, 3% के करीब कर दिया जाता है, उसे कास्ट आयरन कहते हैं। इसके बाद आएगा बेटा आपके पास रोट आयरन। रोट आयरन, अच्छा रोट आयरन वो होता है जिसमें इंप्योरिटीज ऑफ कार्बन कितने 0.02 से लेकर के 0.2 से लेकर के 0.5% के करीब क्या पाई जाती है, जिसमें कार्बन की इंप्योरिटीज पाई जाती है, उसे क्या कहा जाता है, रोट आयरन कहा जाता है। क्लियर है बेटा बातें? तो क्या है, जो सबसे ज्यादा कमर्शियल यूज होता है ना, वैसे मतलब जितने भी चीजें आप देखते हो ज्यादातर रोट आयरन की बनाई जाती है। ये क्या होता है, टूटता भी नहीं आसानी से। कास्ट आयरन की बात कर दो, कास्ट आयरन को ये तोड़ोगे ना तो टूट जाएगा। ठीक है, तो ये काफी ज्यादा हार्ड होते हैं, हार्डनेस होती है कार्बन के कारण पिग आयरन और किसके अंदर, कास्ट आयरन में। पिग आयरन तो बात ये कि मोल्टन स्टेट में होता है, ये सॉलिड फॉर्म के अंदर आपको मिलता है। तो बात ये है कि पिग आयरन, कास्ट आयरन और रोट आयरन की डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है। वहां से क्या होता है, स्लैग हल्का होने के कारण ऊपर की तरफ तैरने लगता है, जो कैल्शियम सिलिकेट था, और बाकी चीजों को वहां से हम एक्सट्रैक्ट कर देते हैं। उसमें भी कुछ ना कुछ क्या होती है, इंप्योरिटीज प्रेजेंट होती ही हैं, जो भी आपके पास बनता है। अब आप इनकी डेफिनेशंस पढ़ लेना कि कौन सा क्या होता है, ठीक है ना। और वैसे बता दूं कि रोट आयरन बनाया कैसे जाता है और कास्ट आयरन बनाया कैसे जाता है। बेटा कास्ट आयरन को तो क्या करते हैं, पिग आयरन को फिर से हीट करते हैं। पिग आयरन को फिर से क्या करेंगे, ब्लास्ट फर्नेस में, जैसे किसी फर्नेस में रख देंगे, हॉट एयर के ब्लास्ट देंगे तो कार्बन का रिडक्शन और हो जाएगा। कार्बन किसमें, सॉरी कार्बन क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज हो जाएगा, और थोड़ा बहुत % कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन रोट आयरन को कैसे बनाया जाता है, जो पिग आयरन हमारे, सॉरी जो कास्ट आयरन हमारे पास होता है ना, इसका ये काफी ज्यादा डक्टाइल जो भी चीजें होती है वो तो ठीक है। कास्ट आयरन के अंदर मुझे क्या मिलती है, कुछ इंप्योरिटीज हैं जो सल्फर की है, मैग्नीज की है, नॉट मैग्नीशियम की बेटा, मैग्नीज की है, सिलिकॉन की है, फास्फोरस की। मैं उनकी दोबारा से ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराऊंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, वोलेटाइल इंप्योरिटीज किसकी, सल्फर डाइऑक्साइड, मैग्नीज ऑक्साइड, सिलिकॉन ऑक्साइड, फास्फोरस ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो जाएगा, तो पीछे क्या बचेगा आपके पास, रोट आयरन बचेगा। मतलब आप ऑक्सीडेशन करवा करके उन चीजों को क्या कर दो, वोलेटाइल इंप्योरिटीज को दोबारा से ब्लास्ट करते हैं, इसमें से रिमूव करते हैं। ये है बेटा, तो ये पूरा जो प्रोसेस है इसे कहा जाता है ब्लास्ट फर्नेस। इसको यूज किया जाता है फॉर एक्सट्रैक्शन ऑफ किसके, आयरन के एक्सट्रैक्शन के लिए, कि आयरन को वहां से क्या करते हैं, हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, इसका यूज करते हैं। आई होप ये क्लियर हो गया बात। तो चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो है एक्सट्रैक्शन ऑफ कॉपर। जिंक का आप कर देना, कॉपर का एक्सट्रैक्शन में आपको करवा देता हूँ कि कैसे होता है। नेक्स्ट जो है ना वो था हमारे पास एक्सट्रैक्शन ऑफ किसका, कॉपर। एक्सट्रैक्शन ऑफ कॉपर, आपको क्या करना है, कॉपर को एक्सट्रैक्ट करना है। क्लियर है बात? अच्छा वैसे जैसे ब्लास्ट फर्नेस में किया जाता था, ऑलमोस्ट पार्ट तो इसका भी ब्लास्ट फर्नेस के अंदर ही होता है। लेकिन मैं आपको इसके बारे में कुछ बातें बता दूं कि अगर आप इलेक्ट्रॉन डायग्राम को देखोगे तो ये 5
ठीक है ना। तो उसका मतलब ये होगा, उसका मतलब सिंपल सा ये है कि कार्बन एंड कार्बन मोनोऑक्साइड क्या कर सकते हैं, उसे इजीली दोनों ही क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं लोअर टेम्परेचर पे, ठीक है ना। आप इनकम डायग्राम को चेक कर लेना, आपको पता चल जाएगा, जिंक और इन सब से आपको देख लेना, आपको मतलब जितना भी आपको मिले। अब क्या होता है कि कॉपर जो है वो इन रियल क्या है, वैसे इसका ग्राफ तो पता है ना, क्या होता है, कॉपर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्यूप्रस ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसी ऑक्साइड से किसको ऑब्टेन करना था, सल्फाइड कॉपर को ऑब्टेन करना था। लेकिन याद रखो बेटा कि कॉपर जो होता है वो ऑलमोस्ट आपको किसकी फॉर्म में मिलता है, सल्फाइड्स की फॉर्म में। किसकी फॉर्म में होता है, सल्फाइड्स की फॉर्म में होता है। मतलब सबसे पहले आपने कंसंट्रेशन किया, फिर आप क्या करोगे, जो आपको मिलेगा क्यूप्रस सल्फाइड, आप उसकी ऑक्सीजन के साथ क्या करोगे, रिएक्शन, और आपको क्यूप्रस किसमें कन्वर्ट करोगे, उसके अंदर ऑक्साइड के अंदर। मतलब आप लिमिटेड सप्लाई नहीं है, आप इसका क्या करोगे, रोस्टिंग करोगे, ठीक है ना। अब जितना भी आपको मिलेगा वो रोस्टिंग के बाद में ही मिलेगा। आपने क्या किया, एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन के अंदर इसकी रिएक्शन करवाई और क्या कर दिया, क्यूप्रस ऑक्साइड के अंदर इसका फॉर्मेशन कर दिया। आपको क्या मिल जाएगा, Cu2O मिल जाएगा। साथ में जो भी सल्फर डाइऑक्साइड का रिमूवल होता है वो लिख लेना, Cu2S है ना ये, प्लस क्या मिलेगा आपको, सल्फर डाइऑक्साइड। पहले साफ कर लेना बेटा इसको। तो मैंने क्या कहा कि लगभग जो आपके पास क्या होते हैं, कॉपर के ओर्स होते हैं, वो सल्फाइड की फॉर्म में पाए जाते हैं। तो सबसे पहले तो आप उनका कंसंट्रेशन करोगे, फिर आप क्या करोगे, उनकी रोस्टिंग करोगे, क्योंकि सल्फाइड को हमें किसमें कन्वर्ट करना होता है, ऑक्साइड के अंदर कन्वर्ट करना होता है। तो देख करके तो ऐसा लगता है जैसे सर कॉपर ऑक्साइड, क्यूप्रस ऑक्साइड तो हमें मिल ही गया, क्यों ना हम इसकी कार्बन के साथ रिएक्शन करवा दें ताकि हमें क्या मिल जाए, कॉपर प्लस क्या मिल जाए, कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाए। लेकिन बेटा इतना इजी काम नहीं है, ये हमें लगता है कि ऐसा होता होगा, लेकिन असल में क्या होता है वो देखो, इन एक्चुअल क्या होगा, इन एक्चुअल ये होगा कि वहां पे कॉपर सल्फाइड नहीं, वहां पे आयरन पाइराइट भी तो प्रेजेंट हो सकता है। मतलब Cu कॉपर के जो क्या थे, काफी सारे ओर्स होते हैं, तो हर बार जरूरी थोड़ी है कि यही मिले आपको, कॉपर पाइराइट भी तो प्रेजेंट हो सकता है, जो क्या होता है CuFeS2 होता है, वो होगा, याद रखना, वो कॉपर के ओर में वो आपके पास वहां पे मिलेगा। एंड दिस वायर इज इरिटेटिंग मी, तो क्या होगा, CuFeS2 मिलेगा। आप इसकी रिएक्शन करवाओगे किसके साथ, जब आपने ऑक्सीजन लिया, तो ये ना बंदा कुछ अलग ही काम कर देगा, और वो अलग ही काम क्या कर देगा, ये तोड़ देगा किसको, Fe2S FeS के अंदर, और साथ में आपको क्या मिलेगा, Cu2S मिलेगा, साथ में जो भी कंपाउंड्स आपको मिलने वाले थे। मतलब जो क्या था आपके पास, कॉपर पाइराइट था, ठीक है ना। वो कॉपर पाइराइट जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या करेगा, फेरस सल्फाइड और क्यूप्रस सल्फाइड बनाएगा, और साथ में सल्फर डाइऑक्साइड का क्या करेगा, फॉर्मेशन करके देगा। ये कहां से मिला, आपको ऐसा लगता था कि जैसे वहां पे क्या होगा, डायरेक्टली सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, क्यूप्रस सल्फाइड प्रेजेंट होगा, लेकिन नहीं, वहां पर क्या होगा, फेरस सल्फाइड भी प्रेजेंट होगा, क्यूप्रस सल्फाइड भी प्रेजेंट होगा, और साथ में क्या मिलेगा आपको, कार्बन सल्फर डाइऑक्साइड मिल जाएगा, ठीक है ना। तो अब क्या होगा, अब दोबारा से जब आप इसको ब्लास्ट फर्नेस में रखोगे तो वही फेरस सल्फाइड ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा और किसका, FeO का फॉर्मेशन कर देगा। और बेटा यही FeO हायर टेम्परेचर पे सिलिका ऑक्साइड के साथ रिएक्शन करके फेरस सिलिकेट FiSO3 स्लैग का क्या कर देंगे, फॉर्मेशन कर देंगे। और जो कॉपर क्यूप्रस सल्फाइड था, वो क्यूप्रस सल्फाइड ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन जब करेगा तो क्या बना देगा, क्यूप्रस ऑक्साइड बना देगा। क्लियर है बातें। क्यूप्रस ऑक्साइड जब क्या करेगा, कार्बन के साथ रिएक्शन करेगा, तो वहां पे आपको क्या मिल जाएगा, कार्बन से जब रिएक्शन करेगा तो कॉपर जरूर मिलेगा, लेकिन याद रखो इस कॉपर के अंदर क्या होगा, थोड़ा सा FeS भी प्रेजेंट होगा, जो पीछे बना था, थोड़ा सा क्या होगा, काफी ज्यादा क्या होगा, कॉपर सल्फाइड भी प्रेजेंट होगा। इतनी सारी इम्प्योरिटीज मिलेगी, जहां पर ये मोल्टन स्टेट में मिलता है, इसे नाम दिया जाता है किसका, कॉपर मैट का। दोबारा देखो जरा क्या बताया मैंने, हमें एक्चुअल ऐसा लगता है जैसे कि आसान काम है, सल्फाइड को ऑक्साइड में कन्वर्ट करो, कार्बन के साथ रिएक्शन करवाओ, लेकिन ऐसा नहीं है। वहां पर क्या होता है, कॉपर आयरन पाइराइट प्रेजेंट होता है, आयरन पाइराइट जब डिकम्पोज होता है तो फेरस सल्फाइड और क्यूप्रस सल्फाइड में कन्वर्ट होगा। आप जब इसकी ब्लास्ट फर्नेस में रख करके ऑक्सीजन के एयर्स को आप ब्लास्ट करोगे अंदर की तरफ, वैसे बाद में बताऊं, हम एक और चीज इसमें यूज की जाती है, अब तक ब्लास्ट फर्नेस का काम है।
जब आपने रोस्टेड आयरन को क्या आप इसको रोस्ट करोगे तो आप ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराओगे, सीधा रोस्टिंग नहीं होता, पहले इसको डिकम्पोज किया जाता है, बाद में इसकी रोस्टिंग की जाती है। तो ये भी ऑक्साइड में और ये भी किसमें कन्वर्ट होता है, ऑक्साइड के अंदर कन्वर्ट होता है। लेकिन हायर टेम्परेचर पे आकर के जो आयरन ऑक्साइड है वो क्या कर देता है, स्लैग बना देता है, और जो क्यूप्रस सल्फाइड है वो ऑक्साइड बना देता है। ऑक्साइड कार्बन के साथ जब रिएक्शन करते हैं तो कॉपर बना देते हैं, लेकिन इस कॉपर के अंदर कुछ इंप्योरिटीज प्रेजेंट होती हैं, किसकी, फेरस सल्फाइड की और किसकी, क्यूप्रस सल्फाइड की। मतलब ये दोनों जो इंप्योरिटीज हैं ये क्या होंगी, इसमें प्रेजेंट होंगी, ये ज्यादा मात्रा में होगा और ये बिल्कुल ही लेस एक्सटेंट के अंदर आपको मिलेगा। और इस पूरे मोल्टन फंडे को जो पिघला हुआ था इसे क्या कहा जाता है, इस पूरी चीज को क्या कहा जाता है, कॉपर मैट का नाम दिया जाता है। क्लियर है? तो अब क्या होता है, अभी तक आपको कॉपर नहीं मिला, आपको कॉपर मैट मिला है, तो अब आप क्या करोगे, कॉपर मैट से आप किसका एक्सट्रैक्शन करोगे, कॉपर को निकालोगे। बेटा ये किया जाता है बेसमर कन्वर्टर में, ठीक है ना। आप देख रहे होंगे आपके पास ना एक बड़ी सी साइड में पट्टी सी दे रही है, मैं ऐसे नहीं लिखना चाहता इसको, ऊपर से फ्लैम को रखा जाता है, पिघला हुआ जो कॉपर मैट होता है उसको वहां पे रख दिया जाता है। क्लियर है? अब क्या होगा, हॉट एयर की वही बात, उसमें भी क्या होते हैं, ट्यूबलेस होते हैं जिसमें से गैस को उसमें क्या करते रहते हैं, आप पास करते रहते हैं। तो इन रियल वहां पे क्या फंडा होगा, आपके पास में क्या है, कॉपर भी है, फेरस सल्फाइड भी है और क्या है, क्यूप्रस सल्फाइड भी है, और ये पूरी चीज आपको किसमें पाई जाती है, कॉपर मैट के अंदर पाई जाती है। क्लियर हुई बात है? तो अपना इन रियल क्या होगा, जहां पे क्यूप्रस सल्फाइड है उस मैट की आप डायग्राम देखोगे तो आपको पता चलेगा कि जो क्यूप्रस सल्फाइड है इसने भी तो क्या किया, क्यूप्रस ऑक्साइड बनाया था। बोल करो, जब आप क्या करते हो इसको बेसमर में रखते हो, बेसमराइजेशन जब पूरी प्रोसेस होती है तो उस दौरान क्या होगा, ये चीजें और ये चीजें, ये कॉपर मैट आपको मिला था, इसमें फिर से आप क्या करोगे, फेरस सल्फाइड को तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करोगे, फेरस ऑक्साइड बनाओगे, और फेरस ऑक्साइड कम जगह नहीं बता रहा, यही रिएक्शन होगी बेटा, ये वाले ये फेरस सल्फाइड पहले ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या करेगा, जो एयर आप उसमें पुट कर रहे हो उससे ऑक्साइड बनाएगा, और साथ में आप मिट्टी भी उसमें डालते रहते हो, सैंड भी उसमें पास करते रहते हो, मतलब सिलिका ऑक्साइड पास कर रहे हो। वही सिलिका ऑक्साइड क्या करेगा, फिर से रिएक्शन करेगा तो FeSiO3, मतलब एक की तो यहाँ से काम तमाम कर दिया, फेरस सल्फाइड को स्लैग बना करके वहां से निकाल दिया। अब क्या बचता है आपके पास, उसी मोल्टन कॉपर के अंदर एक चीज और बचती है जो क्यूप्रस सल्फाइड। अब क्या होगा, ये क्यूप्रस सल्फाइड सबसे पहले क्या करेगा, थोड़ी सी ऑक्सीजन लेकर के क्यूप्रस ऑक्साइड बनाएगा, और बाद में बेटा यही क्यूप्रस सल्फाइड और क्यूप्रस ऑक्साइड क्या कर लेंगे, आपस में रिएक्शन कर देंगे और कॉपर प्लस में सल्फर डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन आपको दे देंगे। इस प्रकार से क्या हुआ, कुछ कॉपर पहले भी आपको मिल चुका था जो मैट की फॉर्म में पड़ा था, उसमें जो दो इंप्योरिटीज थी उसमें से एक को बेसमर में क्या कर दिया, स्लैग बना करके निकाल दिया, दूसरे को थोड़ा सा ऑक्साइड बना दिया, वही ऑक्साइड और सल्फाइड की आपस में रिएक्शन हो गई तो आपको क्या मिल जाएगा, प्योर कॉपर मिल जाएगा। तो इस प्रकार से कॉपर मैट से क्या किया जाता है, कॉपर को बेसमर के अंदर ये बेसमराइजेशन प्रोसेस के द्वारा क्या किया जाता है, उसे ऑब्टेन किया जाता है। तो ये है बेटा एक्सट्रैक्शन ऑफ किसका, कॉपर। एक्सट्रैक्शन ऑफ जिंक आप पढ़ लेना, इतना जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी पढ़ जरूर लेना, ये ऐसा नहीं है कि आप इसको नहीं पढ़ोगे, ठीक है ना। तो चलिए आज तो बस इतना ही करते हैं, बाकी हम कल की क्लास में करते हैं, चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे, उसकी कुछ एप्लीकेशन